औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये तोहफा, ये नगीना, ये हीरा आज नई वीडियो के साथ ये जिस भाई को भी ज़रूरत हो आज ये मेरे पास मौजूद है। प्योर नागरी डब्बी बकरी और ये इसकी बच्ची और से 5 से 6 माह की लाल कलर में मोनी बच्ची, मोनी बकरी सिंगों वाली, मुंह में 8 मुंह में 8। इसका हवाना देख लें, कम से कम ये 1.5 से 2 लीटर दूध देने वाली। ये देखें, ये बच्ची अपने मंशे से, अपने शौक से दूध पीती है। और ये देखें, इसका ये बचत तो इस टाइम आधा लीटर मौजूद है। ठीक है ना भाई, ये होते हैं मेरे पास प्योर जानवर एक नंबर में। जिस भाई को भी ज़रूरत हो ये मौजूद है। जोड़ा ज़रूरत हो जोड़ा मिल जाएगा, अकेली बकरी ज़रूरत हो और पठोरी ज़रूरत हो मिल जाएगी। पठोरी हम लोग सराइकी में अपने इलाके के मुताबिक इसको क्रास भी करते हैं और पीतल भी बोलते हैं। ठीक है ना भाई, ये चीज़ बनने वाली एक नंबर चीज़ जो भाई सबसे पहले कॉल करेगा ये उसी को मिल जाएंगे। बकरी की लंबाई और ऊंचाई देख लें, पठोरी भी वैसे बनेगी। ठीक है ना भाई, ये ओके हो गया। जानवर हमारे अच्छे लगे, हमारी वीडियो अच्छी लगे, हमारी मेहनत अच्छी लगे, हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों में शेयर लाजमी करना। ये चीज़ ओके हो गया। पलावा से औरते एक को ढाक खड़ा बन ये ऊपर नीचे भाई देख लें। ओके।